हे एवरीवन, फर्स्ट ऑफ ऑल वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ एक मेडिसिनल रेसिपी। जब हमें बचपन में खांसी हो जाती थी तो मम्मी ऐसे ही बना के खिलाया करती थी। आज मैं खुद इसको बना के पीने वाली हूँ क्योंकि मुझे खांसी हो गई है बहुत ज़्यादा। मैंने तुलसी को अच्छे से तोड़ लिया है और इसको अभी धो भी लिया है मैंने अच्छे से। और बड़े लोग बोलते हैं कि 3 बार धोना अच्छा होता है, तो मैंने धो के इसको रख दिया। और इसमें अदरक भी डालने वाली हूँ मैं, तो इसको अच्छे से मिक्स कर लेना होगा। इसमें अदरक भी ऐड कर दिया है मैंने। अभी हो चुका है ये मिक्स और मैं इसको खोल नहीं पा रही हूँ। फाइनली ये खुल गया और यहाँ पे मुझे मिक्स करना पड़ेगा हनी। ये थोड़ा सा टेस्ट में कड़वा भी होता है। और ये है मेरा टेस्ट सब्जेक्ट जो मेरे पास ही खड़ी है। इसको भी खांसी हो गई है और मुझे भी। इसको मैंने छान लिया और मैंने इसको बोला ये बहुत टेस्टी कुछ है ऐसा, और उसको मैंने पिला दिया। अभी मेरी बारी है और मैं अभी ऊपर वाले का नाम लेके इसको पीने वाली हूँ ताकि मेरा खांसी ठीक हो जाए। हर हर महादेव।